A very good morning to all students. In the last videos of class 12 business studies, we discussed the four element of marketing mix, that is a promotion mix. You know very well, before the discussing of the promotion mix, we already discussed the first three element of marketing mix, that is a product mix, price mix and place mix. And thereafter we are going to the discussion about the promotion mix. What is promotion? So promotion is a activity or the process which include all the activity which are related to the giving information to the customer of our product and services, as well as in persuade them to buy their product. यानी प्रमोशन एक ऐसी एक्टिविटी है जिसके थ्रू बिजनेस फर्म्स एंड मार्केटर अपने प्रोडक्ट एंड सर्विसेज की इंफॉर्मेशन अपने कस्टमर को शेयर करते हैं और उनको इनहेरेंट मोटिवेट करते हैं कि वो हमारे प्रोडक्ट को परचेस करें. एंड इन द प्रमोशन, व्हेन वी आर टॉकिंग अबाउट द प्रमोशन, सो द प्रमोशन मिक्स इंक्लूड्स द वेरियस काइंड ऑफ फैक्टर विच हेल्प्स टू द प्रमोट एनी काइंड ऑफ प्रोडक्ट एंड सर्विसेज. किसी भी प्रोडक्ट एंड सर्विसेज को प्रमोट करने के लिए, उसका प्रमोशन करने के लिए बेसिकली कुछ फैक्टर्स ऐसे हैं या कुछ टूल्स ऐसे हैं जो काफ़ी हेल्पफुल होते हैं. द नंबर वन आउट ऑफ देम, दैट इज़ एडवर्टाइजिंग. यू नो वेरी वेल, एडवर्टाइजिंग इज़ एन इम्पर्सनल फॉर्म ऑफ कम्युनिकेशन विच इज़ पेड बाय द मार्केटर टू प्रमोट सम गुड्स और सर्विसेज. फॉर एग्जाम्पल, गिव इन द एडवर्टाइजमेंट इन द रेडियोज, टेलीविजन, मैगजीन एंड न्यूज़पेपर. एंड in the last video we already discussed the feature of advertising, what are the merit of advertising, it means what are the advantages of advertising, and number third is what are the limitation of the advertising. So after the discussing the first tool of promotion, now we will move to the second tool of promotion, the second element of the promotion mix, that is personal selling. What is personal selling? In the last video we already discussed. Personal selling refers to the face-to-face communication between the seller or his representative and the buyer. Generally, the salesperson of an enterprise assist and persuade the prospective buyer to buy the product. यानी personal selling एक तरह का personal form of communication होता है जिसमें seller और buyer आपस में face-to-face contact करते हैं और प्रोडक्ट एंड सर्विसेज की इंफॉर्मेशन को आपस में एक्सचेंज करते हैं और सेलर जो होता है वो बायर को इंड्यूस करता है कि वो उनके प्रोडक्ट को परचेस करे. सो यू कैन सी दैट इन योर स्क्रीन व्हाट इज़ प्रमोशन, व्हाट इज़ पर्सनल सेलिंग, विच आर द सेकेंड एंड वेरी इंपॉर्टेंट एलिमेंट ऑफ द प्रमोशन मिक्स. सो व्हाट इज़ प्रमोशन, पर्सनल सेलिंग? पर्सनल सेलिंग और सेल्समैनशिप इज़ द प्रोसेस ऑफ इन्फॉर्मिंग, assisting and persuading people to buy a product and services through the direct personal contact. And it is just like advertisement. Advertisement or personal selling mein jyada difference nahi hota hai. Basically advertisement is a interpersonal communication, but the personal selling is a type of the direct personal communication in which this is also known as a salesmanship. Personal selling ko hum log salesmanship bhi kehte hain. और पर्सनल सेलिंग एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें हम अपने कस्टमर्स को प्रोडक्ट के बारे में इन्फॉर्म करते हैं, उनको गाइड करते हैं और उनको इनहेरेंट मोटिवेट करते हैं कि वो हमारे प्रोडक्ट को परचेस करें. और ये सारी जो प्रोसेस है वो डायरेक्टली पर्सनली कॉन्टैक्ट होती है, यानी इसमें हम अपने कस्टमर के साथ डायरेक्टली कॉन्टैक्ट करते हैं. इट इन्वॉल्व्स अ फेस टू फेस कम्युनिकेशन बिटवीन अ सेलर एंड द बायर. सो यू कैन सी दैट ऑन योर स्क्रीन कि पर्सनल सेलिंग इन्वॉल्व्स face to face communication between a seller and the buyer. In this techniques of promotion, salesman is make oral presentation to one or more customer for the purpose of making sales. यानी इस टेक्निक में आप ये देखते हैं कि प्रमोशन की टेक्निक में सेल्समैन क्या करता है, वो अपने कस्टमर को एक या एक से अधिक कस्टमर को सेल के लिए अपने प्रोडक्ट के रिलेटेड पॉइंट ऑफ व्यू से प्रेजेंटेशन प्रेजेंट करता है. जैसे कई सारे 10, 15 या 20, 25 जो वॉट एवर या 1000 जैसे ऑडिटोरियम में एक प्रोग्राम ऑर्गेनाइज किया जाता है जिसमें सेल्समैन आते हैं, अपने प्रोडक्ट के बारे में इन्फॉर्म करते हैं और उनसे पर्सनल सेलिंग के थ्रू, पर्सनल कॉन्टैक्ट के थ्रू अपने प्रोडक्ट एंड सर्विसेज को सेल करने की कोशिश करते हैं.
The person who do the job of selling through the face-to-face interaction are sales person or sales representative. यानी जो बंदा ये सेलिंग करता है, जो जॉब करता है, फेस टू फेस इंट्रैक्शन करता है टू द कंज्यूमर, उन्हें हम सेल्स पर्सन या फिर सेल्स रिप्रेजेंटेटिव बोलते हैं. सो हु इज़ अ सेल्स पर्सन और सेल्स रिप्रेजेंटेटिव? द सेल्स पर्सन और सेल्स रिप्रेजेंटेटिव द पर्सन हु डू द जॉब ऑफ सेलिंग थ्रू द फेस टू फेस इंट्रैक्शन. एंड वॉट इज सेल्समैनशिप? सेल्समैनशिप मीन्स द पर्सनल सेलिंग. पर्सनल सेलिंग इज अ सिनोनिम्स ऑफ द सेल्समैनशिप इन विच वी इन्फॉर्म, assist and persuade people to buy a product or service through direct personal contact. So this is a brief introduction of the personal selling. Now we will move to the features of the personal selling. So what are the features of the personal selling? The first feature of the personal selling, as you can see, that the personal form, it involves a direct face-to-face communication between the seller and buyer. Yani ki isme ek buyer hota hai, seller hota hai, ye aapas mein beech mein communicate karte hain directly. और अपने प्रोडक्ट्स एंड जैसे सेलर को अप, वो क्या करता है, अपने प्रोडक्ट एंड सर्विसेज से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करता है कंज्यूमर को, और कंज्यूमर जो होता है उस प्रोडक्ट से और सर्विस के बारे में इन्फॉर्मेशन लेता है अकॉर्डिंग टू अवर नीड्स, जैसे उसकी नीड होती है. द नंबर सेकेंड इज़ डेवलपिंग ऑफ रिलेशनशिप. पर्सनल सेलिंग इज़ वेरी इंपॉर्टेंट फॉर द डेवलपमेंट ऑफ गुड रिलेशन, बिकॉज यू नो वेरी वेल इसमें हम लोग क्या करते हैं, कस्टमर से डायरेक्टली कम्युनिकेट करते हैं. सो उनसे कोई फीडबैक लेना हो या उनसे लॉन्ग लास्टिंग रिलेशनशिप क्रिएट करना हो कि वो हमेशा मेरे ही प्रोडक्ट को, मेरे ही सर्विसेज को कंज्यूम करें, सो उसके लिए आपको एक अच्छा रिलेशन डेवलप करने की भी फैसिलिटी मिलती है. सो यू कैन सी दैट पर्सनल सेलिंग इज़ अ फॉर्म ऑफ पर्सनल कम्युनिकेशन, फेस टू फेस कम्युनिकेशन, एज वेल एज विद द हेल्प ऑफ पर्सनल सेलिंग it helps to develop a personal long lasting relationship between the salesman and the customer. The next point is merit of personal selling. If you are talking about the merit of deep personal selling, so firstly when we are talking about the advertising, you can see that in the last video advertising mein kuch limitations thi, just like a advertisement has less forceful, lack of feedback, inflexibility and low effectiveness. But personal selling remove the limitation of the advertisement. Suppose अगर एक कंपनी अपने प्रोडक्ट का एडवर्टाइजमेंट कराती है और एडवर्टाइजमेंट से जो उसकी सेल इंक्रीज नहीं हुई है, जितना मान लीजिए एडवर्टाइजमेंट के थ्रू उसकी 10% सेल इंक्रीज हुई, बट उसका ऑब्जेक्टिव था 15% सेल इंक्रीज होने की, तो 10% सेल तो उसकी एडवर्टाइजमेंट से इंक्रीज हो गई, बट जो बाकी 5% सेल अभी भी बची हुई है वो कैसे इंक्रीज होगी? उसके लिए आप पर्सनल सेलिंग को एज अ टूल, एज अ टेक्निक यूज़ कर सकते हैं, बिकॉज विद द पर्सनल सेलिंग वी कैन ईजली रिमूव द लिमिटेशन ऑफ द एडवर्टाइजमेंट. द फर्स्ट इज दैट इज फ्लेक्सिबिलिटी. पर्सनल सेलिंग इज अ वेरी फ्लेक्सिबल थिंग बिकॉज द सेल्समैन कैन एडजस्ट चेंज हिज मैसेज अकॉर्डिंग टू द नीड्स ऑफ द कस्टमर. यानी इसमें क्या होता है, कस्टमर डायरेक्टली कांटेक्ट करता है सेल परचेजर के साथ, बायर्स के साथ, और उनके अकॉर्डिंगली अपनी इन्फॉर्मेशन को चेंज कर सकता है, एडजस्ट कर सकता है. बट एडवर्टाइजमेंट में ऐसा नहीं होता, क्योंकि एडवर्टाइजमेंट में जो भी इन्फॉर्मेशन होती है वो पर्टिकुलर कस्टमर से रिलेट करती है और सारे कस्टमर के लिए सेम होती है. यानी हम वहाँ पर इन्फॉर्मेशन पर्सन टू पर्सन, किसी भी कस्टमर की नीड के अकॉर्डिंग उन सारी इन्फॉर्मेशन को हम ईजिली चेंज नहीं कर सकते. And the second is direct feedback. According with the help of the personal sell, there is a direct face-to-face contact between the buyer and seller. It provides immediate feedback to the salesman. Yani when any salesman present their product and give their information related to the product, so customer se directly immediate feedback bhi mil jata hai salesman ko ki are ye product mein ye kami hai, product mein ye. So you can see that with the help of personal selling, salesman can adjust, change his message according to the need of the customer, as well as seller receive immediate feedback from the buyer. And number third, the minimum use wastage, because of advertisement has a less forceful, but personal selling has a more forceful, and it minimize the wastage, because there is a minimum wastage of efforts as the company decide the target customer before making any contact with them.
यानी कि विद द हेल्प ऑफ पर्सनल सेलिंग यहाँ पे हमें जितने भी एफर्ट्स करने पड़ते हैं कंपनीज को, वो मुझे लगता है कि ज़्यादा एफर्ट्स करने की भी ज़रूरत है, क्योंकि हम पर्सनली यहाँ कस्टमर से कॉन्टेक्ट करते हैं और उनको पर्सनली अपने प्रोडक्ट को ख़रीदने के लिए कन्वेंस करते हैं। बट एडवर्टाइजमेंट इज़ लेस इफेक्टिव बिकॉज एंड लेस फोर्सफुल, क्योंकि उसमें फोर्सबिलिटी नहीं रहती है, कन्वेंसेंस प्रॉब्लम उतनी अच्छी नहीं रहती, इफेंशियंट इफेक्टिवनेस उतना अच्छा नहीं रहता है। बट वेन यू आर टॉकिंग अबाउट दी पर्सनल सेलिंग, तो यहाँ एफर्ट्स जो होते हैं कंपनीज के वो कम वेस्ट होते हैं। वेस्ट होने का मतलब जो कंपनी एफर्ट कर रही है, जो मेहनत कर रही है, वो कम से कम वेस्ट होती है, ये कह सकते हैं बेसिकली। सो विद द हेल्प ऑफ पर्सनल सेलिंग कंपनी मिनिमाइज देयर वेस्टेज ऑफ एफर्ट्स, बिकॉज व्हेन वी आर टॉकिंग अबाउट द एडवर्टाइजमेंट, क्योंकि वो उतना ज़्यादा फोर्सफुल नहीं होता, वो उतना ज़्यादा इफेक्टिव नहीं होता। बट विद द हेल्प ऑफ पर्सनल सेलिंग कंपनी अपने एफर्ट्स को वेस्ट होने से बचा सकती है। यानी हमें एडवर्टाइजमेंट में मेहनत करना है तो क्यों ना उससे अच्छा मेहनत पर्सनल सेलिंग पे करते। सो वी कैन डिस्कस द सेकेंड टॉपिक ऑफ पर्सनल सेलिंग। फर्स्टली वी डिस्कस द फ्यूचर ऑफ पर्सनल सेलिंग एंड देयर आफ्टर वी डिस्कस द इम्पॉर्टेंस और एडवांटेज ऑफ द पर्सनल सेलिंग। नाउ वी विल मूव टू द रोल ऑफ पर्सनल सेलिंग। व्हेन वी आर टॉकिंग अबाउट द रोल ऑफ द पर्सनल सेलिंग, तो यू कैन सी दैट पर्सनल सेलिंग प्लेज एन इम्पॉर्टेंट रोल इन मार्केटिंग गुड्स बाय सर्विंग बिजनेसमैन, कस्टमर एंड सोसाइटी इन द फॉलोइंग। यानी पर्सनल सेलिंग न सिर्फ बिजनेसमैन के लिए बल्कि कस्टमर एंड सोसाइटी के लिए भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। बट अगर हम एज अ होल देखें कि व्हेन वी आर टॉकिंग अबाउट द बिजनेस स्टडीज, सो वी हैव टू नॉलेज अबाउट द इम्पॉर्टेंस और रोल ऑफ पर्सनल सेलिंग टू द बिजनेसमैन, बिकॉज पर्सनल सेलिंग इज एन इम्पॉर्टेंट टूल टू इंक्रीज द सेल, important tool to increase the sell, because it is the important for the businessman due to the following reason. Kuch reasons hain jiske kaan, the first one is the effective promotional tool. Personal selling an effective tool to increase the sale of product. Salesman explain the merits of the product to customer, thereby including them to buy the product. Yani ki firstly ye important baat hai personal selling ke, kisme ye ek effective tool mana jata hai. Kyun effective tool mana jata hai? Kyunki companies jo hain, ya keh sakte ho aap log, jo bhi मार्केटर्स हैं, सेलर हैं, वो प्रोडक्ट की गुड क्वालिटी या मेरिट्स अपने कस्टमर को बता सकते हैं और उनको पर्सुएट कर सकते हैं कि वो अपनी उस प्रोडक्ट को ख़रीदने के लिए एग्री हो जाएं, कन्वेंस हो जाएं। द सेकेंड एडवांटेज ऑफ द प्रमोशन दैट इज़ अ पर्सनल सेलिंग फॉर द बिजनेस मैन, दैट इज़ अ इट इज़ अ फ्लेक्सिबल टूल। पर्सनल सेलिंग एफर्ट्स कैन बी चेंज अकॉर्डिंग टू द टाइप ऑफ द कस्टमर दैट द सेल आर अटेंडिंग, दे मे चेंज द ऑफर इन वेरियस परचेजिंग सिचुएशन। आप अगर ऑनलाइन शॉपिंग खरीद करते हैं जहाँ पे आप पर्सनल सेलिंग नहीं कर पाते हैं, आप एक ऐप को ओपन करते हो, ऐप ओपन करके वो जो डिस्क्रिप्शन है उसको ऐड करते हो, आपको कोई एडिशनल इन्फॉर्मेशन चाहिए तो उसके लिए वेट करना पड़ता है, या आप कोशिश करते हो कि अरे एडिशनल इन्फॉर्मेशन के लिए फिर वेट करना पड़ेगा, और अगर आपके पास टाइम कम है तो यू विल परचेज सच प्रोडक्ट बाई ऑनलाइन। सो ऑनलाइन परचेस करने में कहीं ना कहीं आपके मन में जो चीज़ें उस प्रोडक्ट के बारे में जानने की थी, कुछ चीज़ें इनकम्प्लीट रह जाती हैं। बट वेन वी आर परचेजिंग एनी थिंग फ्रॉम द स्टोर, डायरेक्टली फ्रॉम द स्टोर, सो वेन यू आस्क अ मैनी क्वेश्चन फ्रॉम द सेलर, आप अपने सेलर से कई सारे क्वेश्चन पूछते हो, एंड जो वहाँ का सेलर होता है वो आपके सारे क्वेश्चंस के आंसर देने के लिए क्या करता है, रेडी रहता है। एंड आप जैसा उसको अपनी इन्फॉर्मेशन देते हो वो आपको वैसे प्रोडक्ट दिखाता है, जैसे यू फर्स्टली आस्क टू यू कि व्हाट्स योर बजट, व्हिच टाइप ऑफ क्वालिटी यू वांट, ये सारी चीज़ें वो जनरली पर्सनल सेलिंग में आप देखते हो। सो पर्सनल सेलिंग में जो सेलर होता है वो कस्टमर को कस्टमर के अकॉर्डिंग ही इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करता है, और देयर विल बी वेरियस काइंड ऑफ परचेस सिचुएशन, यू नो वेरी वेल, किसी के पास सफिशिएंट अमाउंट होता है, किसी के पास सफिशिएंट बजट नहीं होता है। सो पर्सनल सेलिंग में उन सारी सिचुएशंस को हैंडल भी किया जाता है। द थर्ड वन इज़ अ मिनिमम यूज वेस्टेज ऑफ एफर्ट्स, यू कैन सी दैट एज कम्पेयर टू द अदर मैथड ऑफ प्रमोशन, इन पर्सनल सेलिंग द वेस्टेज ऑफ एफर्ट इज़ मिनिमम। ये मैं गारंटी से कह सकता हूँ, ये आपको देख लो, अगर आप एडवर्टाइजमेंट को देख लो, आप अगर सेल्स प्रमोशंस को देख लो, या फिर अगर आप पब्लिक रिलेशन को देख लो, तो उसमें से पर्सनल सेलिंग थोड़ा मेहनत का काम ज़रूर है,
it is a very activities, but apart from this, it is a very important for the any companies to minimize their wastage of efforts. क्योंकि basically अगर हम efforts कर रहे हैं और result नहीं आ रहा है तो कहीं ना कहीं हम hopeless हो जाते हैं. But with the personal selling, you will guaranteed success by 90% exactly. क्योंकि अगर आपके अगर एक seller जो है personal selling कर रहा है तो अगर उसके एक दुकान पे 100 कस्टमर आते हैं तो 90 कस्टमर उसके प्रोडक्ट को खरीद के लेके जाते हैं. बेसिकली वो 10% में 5% ऐसे होते हैं जिनके कुछ जेन्युइन रीज़न होते हैं, जो 5% ऐसे होते हैं जो घूमने चले जाते हैं. सो विद द हेल्प ऑफ पर्सनल सेलिंग यू नो वेरी वेल एवरी बिजनेसमैन मिनिमाइज देयर वेस्टेज ऑफ एफर्ट्स. दे बिलीव इन द पर्सनल सेलिंग, दे कुड नॉट बिलीव इन द एडवर्टाइजमेंट, दे कुड नॉट बिलीव इन द सेल्स प्रमोशन. एंड एज वेल एज सेल्स प्रमोशन इज अ पार्ट ऑफ पर्सनल सेलिंग, क्योंकि हम वहाँ पे परचेस सिचुएशंस के अकॉर्डिंग ही उनको डिस्काउंट भी देते हैं. सो सेल प्रमोशन इज अ पार्ट ऑफ द एडवर्टाइजमेंट एंड द पर्सनल सेलिंग. यानी कि सेल्स प्रमोशन एक अलग टेक्निक नहीं मान सकते हो, वो एडवर्टाइजमेंट एंड पर्सनल सेलिंग के साथ साथ चलती है. यानी बेसिकली दो ही तरीके से आपको अपने प्रोडक्ट एंड सर्विसेज को हम सेल करने की कोशिश करते हैं, उसको प्रमोट करने की कोशिश करते हैं. एक एडवर्टाइजमेंट के थ्रू, एक पर्सनल टू पर्सनल कॉन्टैक्ट के थ्रू. तो जब हम आपसे मिलते हैं, सपोज आई एम द सेलर, यू आर द बायर, तो अगर मैं आपको अपने प्रोडक्ट एंड सर्विसेज के बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन देता हूँ तो आपको और इम्प्रेस करने के लिए, आपको परचेस के लिए मजबूर करने के लिए आप हमसे निगोशिएट भी करते हैं. निगोशिएशन इज दैट का मतलब ये है कि आप उस प्रोडक्ट को खरीदने के लिए हमसे कुछ एक्सपेक्टेशन करते हैं. दैट इज़ अ शॉर्ट टर्म इंसेंटिव, लाइक अ डिस्काउंट, लाइक अ कूपन, लाइक अ वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट दैट इज़ अ बाई वन गेट वन फ्री. सो दिस काइंड ऑफ थिंग्स. एंड नंबर फोर इज एडवांटेज इज कस्टमर अटेंशन थ्रू पर्सनल सेलिंग. इट इज़ easy to get the attention of the customer as there is a face-to-face interaction between the salesman and customer. Yes, with the help of personal selling you can see that कि customer का attraction काफ़ी ज़्यादा होता है, क्योंकि यहाँ पर आप क्या करते हो, सबसे face-to-face interaction करते हो. So that's why personal selling have a great consumer attention in as compared to the advertising. And number fifth is a lasting relationship. Personal selling helps to develop a personal long lasting relationship between the salesman and the customer. This helps to increase sales in the long run. Yes, basically जब हम personal selling की बात करते हैं तो अगर आपके पास कोई customer आता है, new customer, जैसे आपकी shop पे आया, आप उसके घर पे गए, door to door marketing कर रहे हो, घर पे गए अपने product को sell किया. So जब वो आपके product से satisfied हो जाता है तो ही और सी बिकम्स योर रेगुलर कस्टमर, या वो आपके शॉप पे डेली आते हैं या फिर आप उनके घर पे मंथली वाइज क्वार्टरली वाइज जाते हैं. एंड देर आफ्टर यू सेल देयर प्रोडक्ट अकॉर्डिंग टू देयर नीड्स. जैसे वो आपके कॉन्टैक्ट नंबर भी रख लेते हैं कि अगर मेरे पास ये प्रोडक्ट खत्म हो जाएगा तो आई विल कॉन्टैक्ट विथ यू. सो यू कैन सी दैट विद द हेल्प ऑफ पर्सनल सेलिंग एवरी सेलर क्रिएट अ लास्टिंग रिलेशनशिप विद द कस्टमर. एंड एज वेल एज द सिक्स advantages, that is a personal rapport. Personal rapport with the customer increases the competitive strength of the business. Personal rapport with the customer increases the, यानी आप customer के साथ personal level पे rapport करते हो, मतलब talking करते हो, communicate करते हो, जिससे company का या business का competitive strength increase होता है. यानी इस पूरे competition में, high competition में, you can see that कहीं ना कहीं business की strength increase होती है. यानी वो दूसरे फर्म्स के साथ, दूसरे बिजनेस के साथ ईजिली कम्पीट कर सकता है, क्योंकि ही बिलीव डैट कि दिस कस्टमर इज़ विद द दिस बिजनेस. यानी ये जो कस्टमर है ये मेरे साथ है, ये कस्टमर मेरे साथ नहीं है, तो वो पहले से श्योर रहता है कि ये कस्टमर तो हमारा जाएगा नहीं. एंड नंबर सेवन इज इम्पोर्टेंस, दैट इज़ द इंट्रोडक्शन ऑफ रोल इन इंट्रोडक्शन स्टेज. Personal selling plays an important role in introducing the new product and persuading the customer to buy it. Yes. अगर हम personal selling की very important importance की बात करें तो it is very important to analyze that thing कि personal selling is a weapon for the new product. Because when we are talking about the new product, you can see the various hoardings, various advertisement on the TVs, on the newspaper, on the magazine. But when we are talking about the sales maximization, so sales maximization is truly based on the personal selling. Because
Without the personal selling, any product cannot be success in the initial time. अगर कोई नया नया प्रोडक्ट मुझे आज मार्केट में लॉन्च करता है तो उसके लिए मुझे पर्सनल सेलिंग को ज़्यादा वेटेज देना पड़ेगा एज कम्पेयर टू एडवर्टाइजिंग. एडवर्टाइजिंग इज अ पार्ट ऑफ दैट बट पर्सनल सेलिंग इंक्रीज द सेल्स ऑफ द प्रोडक्ट. हम अपने क्योंकि जनरली कई लोगों को अपने प्रोडक्ट के बारे में इन्फॉर्मेशन नहीं होती है एंड उनके पास ये टाइम भी नहीं है कि वो बैठ के एडवर्टाइजमेंट में न्यूज़पेपर में मैगजीन में हमारे एडवर्टाइजमेंट देखें. वो न्यूज़पेपर और टीवी इसलिए देख रहे हैं क्योंकि उनको अपना फेवरेट शोज देखने हैं, सीरियल्स देखने हैं, अपनी फेवरेट न्यूज़ चैनल्स देखते हैं. सो उनको मेरे एडवर्टाइजमेंट देखने का फ़ायदा नहीं है. तो उनको अट्रैक्ट करने के लिए हम पर्सनल सेलिंग इंड्यूस कर सकते हैं, उनको सेल्स प्रमोशन यूज़ कर सकते हैं लाइक सैम्पल्स के थ्रू, लाइक अ डिस्काउंट के थ्रू. सो उनको हम अट्रैक्ट करने की कोशिश करते हैं. सो पर्सनल सेलिंग प्लेज एन इंपॉर्टेंट रोल इन इंट्रोड्यूसिंग द न्यू प्रोडक्ट एंड पर्सुडिंग द कस्टमर टू बाई इट. एंड नंबर 8 इज लिंक विद कस्टमर. सेल्समैन प्ले परसुएसिव रोल, सर्विस रोल एंड इन्फॉर्मेटिव रोल देयर बाई लिंकिंग द फर्म टू द कंज्यूमर. यस, विद द हेल्प ऑफ पर्सनल सेलिंग सेल्समैन क्रिएट अ गुड रिलेशन विद द सेल विद द बायर्स. एंड वो तीन तरह के रोल वहाँ पे करता है. जैसे परसुएसिव रोल, परसुएसिव रोल मतलब उनको परसुएट करना, उनको इनहेरेंट मोटिवेट करना कि हमारे प्रोडक्ट को परचेस करो. नंबर सेकेंड सर्विस रोल, उस प्रोडक्ट से रिलेटेड कोई भी डिफिकल्टीज हों, कोई भी प्रॉब्लम्स हों तो दे विल क्लैरिफाई फ्रॉम द सेल्समैन. एंड नंबर थर्ड इज़ अ इन्फॉर्मेटिव रोल, यानी उस प्रोडक्ट से रिलेटेड कोई इन्फॉर्मेशन लेनी हो, मेरिट डिमेरिट कॉजन्स प्रिकॉशंस एज वेल एज द अदर इन्फॉर्मेशन, तो वो सेल्समैन से कॉन्टेक्ट करते हैं. सो यू कैन सी दैट विद द हेल्प ऑफ द पर्सनल सेलिंग एवरी कंपनी और बिजनेस क्रिएट अ गुड रिलेशन विद द कस्टमर. Because salesmen play persuasive role, service role and informative role with the customer. और जो हमारा salesman है और customer है दोनों के बीच में एक अच्छा bonding बन जाता है. अगर customer को कोई salesman की product and services से वो satisfied है तो वो उस particular salesman से क्या करेगा, other product के बारे में information लेगा, अदर प्रोडक्ट से रिलेटेड कोई भी उसकी प्रॉब्लम है तो वो लेगा, उसे क्लैरिफाई करेगा कि अरे मैं ये प्रोडक्ट यूज़ करता हूँ, आप बताओ कि इस प्रोडक्ट में क्या कमी है, मुझे ऐसी ऐसी प्रॉब्लम आती है. सो दे विल परसुएट द प्रोडक्ट, परसुएट टू बाई द आवर प्रोडक्ट. वो फिर कहेगा कि वो प्रोडक्ट अच्छा नहीं है, मेरा प्रोडक्ट अच्छा, आप मेरा प्रोडक्ट यूज़ करो. क्योंकि कहीं ना कहीं कस्टमर आपके प्रोडक्ट से सेटिस्फाइड है, दैट्स वाई ही विल आस्किंग विथ यू, आस्क टू यू देयर प्रॉब्लम. So you can see that the personal selling is a very important weapon for the businessman, because most of the successful businessmen create their history, that is a sales maximization, with the help of personal selling. Without the personal selling, you cannot imagine the any product reach the top sales in the market. So, in the second element of the promotion mix, you can see that the first element of promotion mix is the advertisement, and thereafter we discuss the second element of the promotion mix, that is a personal selling. In this topic, firstly we discussed what is personal selling, what are the features of the personal selling, and thereafter we discussed they are basically two feature of the personal selling, personal form and development of relationship. And thereafter we discussed the merit of personal selling. There are three merits of the personal selling, like a flexibility, direct feedback and minimum wastage. As well as we discussed the role of personal selling for the businessman, because we study the business studies and we can see that the various important for the businessman of personal selling, that is effective promotional tool, flexible tool, minimum wastage of efforts, customer attention, lasting relation, personal rapport with the customer, role in introduction stage of product and link with customer. So after discussing this topic, now we will move to the third element of the promotion mix, that is a sales promotion.
इन द बिगनिंग वीडियोज, स्टार्टिंग के वीडियोज में वी ऑलरेडी एक्सप्लेन दिस कॉन्सेप्ट फॉर यू. सेल्स मैक्स, सेल्स प्रमोशन इज अ वेरी इंपॉर्टेंट टूल फॉर द प्रमोशन मिक्स. बिकॉज एडवर्टाइजमेंट की बात करें या पर्सन सेलिंग की बात करें, इट इज़ अ मोड ऑफ द सेल. यानी सेल्स को मैक्सिमाइज करने के लिए या तो मैं पेपर में, न्यूज़पेपर में एडवर्टाइजमेंट देते हैं, और या फिर डोर टू डोर, पर्सन टू पर्सन लोगों से कॉन्टेक्ट करते हैं. बट द सेल्स प्रमोशन इज़ अ टेक्निक्स और इट इज़ इंक्लूड द शॉर्ट टर्म इंसेंटिव बाई विच वी इंड्यूस द कस्टमर टू बाई देयर प्रोडक्ट. So we can say that what is sales promotion. First of all, we discussed sales promotion refers to all the immediate activities which are undertaken for the purpose of increasing immediate sales. And you can see that with the help of sales promotion, we can increase the sale immediate. Yani sales promotion mein ka first purpose ye hota hai ki hume apna sales ko immediate increase karna. These activities mainly include lowering the price. इन सारी activities में क्या क्या आता है? Firstly आता है हम अपने price को कम करें, distributing the coupons, अपने customers को coupon serve करें, conducting contest, giving away of gifts. So you can see that sales promotion refers to all the activities which are undertaken for the purpose of increasing immediate sale. यानी सेल्स प्रमोशन एक ऐसी एक्टिविटी है जिसमें सेलर क्या करता है, अपनी सेल्स को इमीडिएट इंक्रीज करने के लिए कई एक्टिविटी परफॉर्म करता है. इन एक्टिविटीज़ में क्या क्या होता है? प्राइस को कम करना, कूपन्स डिस्ट्रीब्यूट करना, कॉन्टेस्ट कंडक्ट कराना एंड फ्री गिफ्ट्स या फिर कॉम्प्लीमेंट्री गिफ्ट्स सर्व करना. सेल्स प्रमोशन रेफर्स टू द शॉर्ट टर्म इंसेंटिव टू बूस्ट सेल्स इन अ शॉर्ट टर्म पीरियड. And it supplements other promotional efforts such as advertising, personal selling and publicity. So you can see that sales promotion एक ऐसा short term incentive है. It is a short term incentive जिससे हम अपनी sales को boost करते हैं, यानी increase करते हैं. Just like a injection, जैसे हम injection लगाते हैं तो आपको एक बीमारी दूर हो जाती है, वैसे अगर किसी product की sales decline हो रही है, sales effectively बढ़ नहीं रही है काफ़ी दिनों से, तो सेल्स को बूस्ट करने के लिए हम सेल्स प्रमोशन का यूज़ करते हैं. और शॉर्ट टर्म पीरियड के लिए, ऐसा नहीं कि ये सारी चीज़ें चलती रहती हैं. यू कैन सी दैट कि ऑफर स्टार्टिंग फ्रॉम दिस डेट एंड एंड विद दिस डेट. सो और इट इज़ अ कॉम्प्लीमेंट्री और सप्लीमेंट्री फॉर अदर प्रमोशनल एफर्ट्स. यानी ये एडवर्टाइजमेंट के साथ, पर्सनल सेलिंग के साथ, पब्लिसिटी के साथ एज अ सप्लीमेंट्री के रूप में काम करता है. यानी जब हम एडवर्टाइजमेंट देते हैं, पर्सनल सेलिंग करते हैं, तो हम इन सारे शॉर्ट टर्म इंसेंटिव को भी यूज़ करते हैं ताकि हमारा एडवर्टाइजमेंट और इफेक्टिव हो, पर्सनल सेलिंग और ज़्यादा इफेक्टिव हो, पब्लिसिटी और ज़्यादा अच्छी बेटर हो. कंपनीज यूज सेल्स प्रमोशन टू डिज़ाइन स्पेसिफिकली टू प्रमोट सेल्स अमंग द डिफरेंट ग्रुप्स. कंपनीज क्या करती है, अपने डिफरेंट ग्रुप्स के लिए डिफरेंट तरीके का प्रमोशनल टूल यूज़ करती है. जैसे फॉर एग्जाम्पल, फॉर द कस्टमर, इफ़ यू आर टॉकिंग अबाउट द कस्टमर, तो कस्टमर के लिए कंपनी किस तरह के प्रमोशनल टूल यूज़ करती है, सेल्स प्रमोशनल टूल यूज़ करती है, दैट इज़ थ्रो फ्री सैंपल, उनको फ्री में सैंपल देती है, डिस्काउंट, उनको डिस्काउंट प्रोवाइड करती है, कॉन्टेस्ट, उनके लिए कॉन्टेस्ट को ऑर्गेनाइज करती है, और कॉन्टेस्ट में जो विनर होता है उसको भी क्या करती है, यस, अवार्ड देती है या उनको कुछ फ्री गिफ्ट्स हैम्पर प्रोवाइड किए जाते हैं. नंबर सेकंड, ट्रेडर्स और मिडलमैन. जो ट्रेडर्स हैं या मिडलमैन हैं, लाइक अ होलसेलर, रिटेलर एंड एजेंट्स, थ्रू कॉपरेटिव एडवर्टाइज, डीजल डिस्काउंट, इंसेंटिव एंड कॉन्टेस्ट, उनके लिए भी क्या करता है, उनके एडवर्टाइजमेंट्स में हेल्प करते हैं कि उनको ज़्यादा ज़्यादा सामान मिले, ज़्यादा ज़्यादा प्रोडक्ट मिले ताकि वो गुड्स को सेल करें. उनको डीलर डिस्काउंट मिलता है. डीलर डिस्काउंट में यू नो वेरी वेल, मैन्युफैक्चरर से कंज्यूमर तक गुड्स पहुँचाने के लिए होलसेलर, रिटेलर और एजेंट्स को कुछ कमीशन मिलता है जिसे हम डीलर डिस्काउंट कहते हैं. जैसे अगर मार्केट में किसी प्रोडक्ट को हमें 10 रुपीज़ में सोल्ड करना है, तो होलसेलर को वही सामान 7 रुपये में या 6 रुपये में मिलेगा फ्रॉम द मैन्युफैक्चरर. मैन्युफैक्चरर की कॉस्ट क्या है ये जल्दी डिस्क्लोज नहीं होती. 6 रुपये में मिलेगा. अब वो 6 रुपये की चीज़ रिटेलर को कितने में देगा, 8 रुपये में. तो उसने कितना कमाया, 2 रुपये कमा लिया. और फिर 8 रुपये की चीज़ वो कस्टमर को कितने में बेचेगा, 10 रुपये में. सो वो उसको भी कितना प्रॉफिट मिला, 2 रुपये.
एज वेल एज इंसेंटिव, उनको कुछ इंसेंटिव भी मिलते हैं और उनके लिए भी कॉन्टेक्स्ट ऑर्गेनाइज किया जाता है ताकि उनको भी एक तरह का मोटिवेशन मिलता रहे. एंड फॉर द सेल्स पर्सन, बोनस, स्पेशल ऑफर एंड कॉन्टेस्ट. उनको बोनस दिया जाता है उनके सेल्स के अकॉर्डिंग. जो सेल्समैन है उनको कंपनी क्या करती है, उनको बोनस देती है. जैसे अगर उनकी सेल्स काफ़ी अच्छी है तो उनको बोनस प्रोवाइड किया जाता है. उनको स्पेशल ऑफर दिए जाते हैं, जैसे कि उनको हॉलीडे पे घूमने के लिए कहीं भेजा जाता है, उनको मूवी टिकट्स मिल जाते हैं, कहीं किसी होटल में डिनर करने के लिए उनको मिल जाता है. तो सच काइंड ऑफ थिंग्स एंड सच काइंड ऑफ शॉर्ट टर्म इंसेंटिव प्रोवाइडेड बाय द कंपनी टू प्रमोट देयर प्रोडक्ट एंड सर्विसेज फॉर द कस्टमर, मिडल मैन एंड सेल्स पर्सन ऑल्सो. यानी कि जो सेल्स प्रमोशन टेक्निक्स हैं वो सिर्फ और सिर्फ कस्टमर्स के लिए ही नहीं होती हैं. द होल सेल्स प्रमोशन एक्टिविटीज़ कंडक्टेड फॉर द कस्टमर एज वेल एज फॉर द मिडल मैन लाइक अ होल सेलर, रिटेलर एंड एजेंट्स एज वेल एज फॉर द सेल्स मैन, जिससे कि वो सब अपने अपने प्रोडक्ट्स को ज़्यादा से ज़्यादा मैक्सिमाइज करने के लिए, सेल्स को मैक्सिमाइज करने के लिए क्या करें, एफर्ट्स करते रहें. So you can see that today we completed, firstly we completed the second element of the promotion mix, that is a personal selling. And thereafter we discussed the few important points related to the third element of the promotion mix, that is a sales promotion. And we can see that sales promotion includes the activity like lowering the price, distributing the coupon, conducting contest and giving away as a gift for the purpose of the increasing immediate sales.